أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معزز علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پردہ نشین ماں اور بہنوں, پیارے بچوں, میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کے 27 پارے کی ایک آیت پڑھی ہے, سورۃ الحدید کی آیت نمبر 20. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانی زندگی کے مختلف جو دور ہوتے ہیں, بچپن, جوانی, بڑھاپا, انسان کی زندگی کے ہر دور میں انسان کی زندگی کی حقیقت کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس ایک آیت کے اندر بیان کر دیا ہے. آئیے پہلے اس آیت کریمہ کو سمجھتے ہیں, پھر بات آگے بڑھاتے ہیں. اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ. میرے بندو, یہ بات جان لو کہ دنیا کی زندگی تو ایک کھیل ہے, لعب ایک کھیل ہے, ولہو ایک تماشا ہے, وزینۃ اور زینت ہے, وتفاخر بینکم اور دنیا کی زندگی ایک دوسرے پر برتری کا اظہار ہے, ایک دوسرے کے اوپر بڑائی کا اظہار ہے, ایک دوسرے کے اوپر فخر کرنا ہے, ایک دوسرے کے اوپر غرور کرنا ہے. وتکاثر فی الاموال والاولاد اور دنیا کی زندگی مال اور دولت میں ایک دوسرے سے مال اور دولت میں زیادہ ہونے کا نام ہے. بہت غور سے سنیے گا. سب سے پہلے اللہ نے کہا کہ دنیا کی زندگی کھیل ہے. یہ اشارہ ہے انسان کے بچپن کی طرف. ایک بچہ ہے چھوٹا سا, اس کی زندگی, اس کی کل کائنات کھیل ہے. وہ صبح سے لے کر کے شام تک اسے بس کھیلنے سے مطلب ہے. اسے لگتا ہے کہ زندگی کا یہی ایک مقصد ہے کہ کھیلو. غور کیجئے, اللہ تبارک و تعالی ہمارا خالق ہے, ہمارا پیدا کرنے والا ہے. ہماری نفسیات, ہمارے بارے میں اللہ سے زیادہ کون جانتا ہے. اللہ نے کہا کہ یہ دنیا کی زندگی کھیل ہے. اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب, میرے بندو, یہ دنیا کی زندگی کھیل ہے, وہ لہو اور تماشا ہے. بچہ تھوڑا بڑا ہوتا ہے, 15 کا ہو جاتا ہے, 10 کا ہو جاتا ہے, اب تھوڑے اس کے کھیل کے اندر بھی میچورٹی آتی ہے, اب اسے تماشے اچھے لگنے لگتے ہیں, اب وہ موبائل پر ویڈیوز بھی دیکھنے لگتا ہے, اب وہ ٹی وی بھی دیکھنے لگتا ہے, اب تماشے اس کو اچھے لگنے لگتے ہیں. وزینتن اور دنیا کی زندگی تو زینت کا نام ہے. انسان جب جوان ہو جاتا ہے, 20 کا ہو جاتا ہے, 18 کا ہو جاتا ہے, چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی ہو, اب اس کے اندر زینت کا شوق پیدا ہو جاتا ہے. اچھا کپڑا پہنوں, اچھا نظر آؤں, میرا جسم اچھا نظر آئے, میرے اندر اٹریکشن پیدا ہو جائے, میرے اندر زینت پیدا ہو جائے. اب یہ جو انسان کی زندگی کا پیریڈ ہوتا ہے, انسان کو ایسا لگتا ہے کہ زندگی کا بس یہی مقصد ہے, اچھا کھاؤ, اچھا پہنو, اٹریکشن, اٹریکٹو بن جاؤ. اس کے بعد اب 25 ہو گیا, 30 کا ہو گیا, 35 کا ہو گیا, شادی ہو گئی, بچے ہو گئے, بزنس اچھا سیٹ اپ ہو گیا, اب اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا وَتَفَاخُرُمْ بَيْنَكُمْ, اب اس کی زندگی کا مقصد ہے ایک دوسرے سے آگے بڑھنا, اب اس کی زندگی کا مقصد ایک دوسرے کے اوپر فخر کرنا,
उसके फला मेरे पड़ोसी के पास अगर इतना पैसा है तो मेरे पास इससे भी ज्यादा होना चाहिए, उसके पास अगर एक घर है तो मेरे पास दो घर होने चाहिए, उसके पास एक दुकान है तो मेरे पास दो दुकानें होनी चाहिए। वतकासुरुन फिल अमवाली वल औलाद। फिर थोड़ा और आगे बढ़ा, बुढ़ापे को पहुंच गया, अब पोते वाला हो गया, नवासे वाला हो गया, अब बड़े फख्र से कहता है मैंने जिंदगी में इतने पैसे कमाए, मेरे इतने पोते हैं, मेरे इतने नवासे हैं, मेरा इतना बड़ा खानदान है। अब माल और औलाद में अपनी बड़ाई को जाहिर कर रहा है, अपनी कसरत को जाहिर कर रहा है। ये अल्लाह ताला ने चंद जुमलों के अंदर पूरी जिंदगी को बयान कर दिया। लेकिन एक बात पर आपने गौर किया कि बचपन में बच्चा जो है वो खेल को पसंद करता है, जब बड़ा हुआ तो सजने सवरने लगा। अब उसको लगता है कि मैं बचपन में कितना बुद्धू था, मैं दिन रात क्रिकेट खेलता था, दिन रात वीडियो गेम खेलता था। अब उसे पहले की जिंदगी पर अफसोस होता है या उसे हंसी आती है। फिर जब और आगे बढ़ा, 40 साल का हो गया, तो सोचता है यार मैं 20 साल का था तो सिर्फ अच्छा कपड़ा पहनने, अच्छा खाना खाने के चक्कर में पड़ा रहता था, जीनत के बारे में, सजने सवरने के बारे में लगा रहता था। अब उसे अपनी पिछली जिंदगी पर हंसी आती है। फिर जब बुढ़ापे को पहुंचता है तो सोचता है या अल्लाह मैंने जवानी कहां गुजार दी अपनी। जैसे जैसे जिंदगी आगे बढ़ती है अपने पीछे के दौर के बारे में इंसान सोचता है तो सोचता है कि मेरी दिलचस्पी पता नहीं कौन कौन सी चीजों में थी। अल्लाह फरमा रहा है मेरे बंदो, दुनिया की जिंदगी के अंदर तुम ये सारे काम करते हो, लेकिन जब तुम अल्लाह के पास जाओगे, जब तुम आखिरत में जाओगे, वफिल आखिरती अजाबुन शदीदुन व मगफिरतुम मिनल्लाहि व रिज़वान। अल्लाह ने फरमाया कि मेरे बंदो, तुम्हारी दुनिया की जिंदगी की मिसाल तो उस बारिश की तरह है, आसमान से बारिश हो रही है और जमीन से सब्जा निकल रहा है, जमीन से पौधे निकल रहे हैं, फिर वो पौधे हरे भरे होते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं, लोग देख करके खुश हो जाते हैं, किसान भी खुश हो जाता है, मेरा खेत तो लहलहा रहा है, मेरे खेतों में हरे हरे पौधे निकल रहे हैं। सुम यही जू फतराहु मुसफर्रा। फिर एक दिन ऐसा आता है वो खेती जर्द हो जाती है, वो खेती पक जाती है। सुम यकून हुतामा। फिर उसे काट दिया जाता है, वो चूरा चूरा हो जाती है। यही इंसान की जिंदगी की हकीकत है मेरे भाई। जवानी में आप लहलहाते हैं, किसी को अपनी खूबसूरती पर नाज है, किसी को अपने जिस्म के ऊपर नाज है, किसी को अपनी ताकत के ऊपर नाज है। फिर धीरे धीरे बुढ़ापा आता है, दौलत खत्म, ताकत खत्म, इज्जत खत्म, और फिर जब मौत का फरिश्ता आता है तो हम उस कटी हुई खेती की तरह हो जाते हैं। सुम्म यकून हुतामा, कटी हुई खेती की तरह। वफिल आखिरति अज़ाबुन शदीदुन व मग़फ़िरतुम मिनल्लाहि व रिज़वान। मेरे बंदो, तुम दुनिया में जैसी भी जिंदगी गुजारोगे, जब तुम हमारे पास आओगे तो दो दो ऑप्शन रहेंगे तुम्हारे सामने। या तो अल्लाह ताला का दर्दनाक अजाब तुम्हें झेलना पड़ेगा, व मग़फ़िरतुम मिनल्लाहि व रिज़वान, या अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें माफ कर देगा और तुमसे राजी हो जाएगा। अब फैसला तुम्हारे ऊपर है, तुम अल्लाह को राजी करके अल्लाह की मग़फ़िरत हासिल करते हो, या अल्लाह को नाराज करके अल्लाह के अजाब में मुब्तला होते हो। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। और मेरे बंदो, ये दुनिया की जिंदगी तो धोखे का सामान है, जिस दुनिया के पीछे पड़ करके तुम अल्लाह को भूल बैठे हो, जिस दुनिया के पीछे पड़ करके तुम आखिरत को भूल बैठे हो, ये दुनिया की जिंदगी तो धोखा है, ये धोखा देने वाली है। ना माल तुम्हारे काम आने वाला है, ना औलाद तुम्हारे काम आने वाली है, सब तुम्हें धोखा दे देंगे, सब तुम्हें छोड़ देंगे। अगर काम आएगी तो तुम्हारी नेकियां काम आएंगी, काम आएंगे तो तुम्हारे नेक आमाल काम आएंगे। दुनिया की जिंदगी, इसकी हकीकत क्या है, इसकी रियलिटी क्या है, अल्लाह की नजर में, नबी की नजर में दुनिया की हैसियत क्या है, आइए मैं दो हदीसें आपके सामने पढ़ता हूं, बहुत गौर से सुनिएगा। सही मुस्लिम की रिवायत है, हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला नो हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ जा रहे हैं, रास्ते में
एक मरा हुआ बकरी का बच्चा पड़ाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को समझाने के लिए उस बकरी के बच्चे के कान को पकड़ते हैं और अपने सहाबा से कहते हैं कि अय्युकुम युहिब्बु अन यकूना लहू बिदिरहमिन, ऐ मेरे सहाबा, ये मरा हुआ बकरी का बच्चा है, क्या तुम में से कोई इसको एक दिरहम में खरीदेगा? सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल, एक तो ये मरा हुआ बकरी का बच्चा है, किसी काम का नहीं है, और इस पर हम एक एक दिरहम में इसको खरीदें, ये पॉसिबल नहीं है, ये मुमकिन नहीं है। अय अल्लाह के रसूल, हमको कोई फ्री में देगा तब भी हम नहीं लेंगे इसको। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, उस अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, लद दुनिया अहवन इंदल्लाहि मिन जालिक, अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक दुनिया की हकीकत और दुनिया की हैसियत इस मरे हुए बकरी के बच्चे से भी ज़्यादा कमतर है। ये मरा हुआ बकरी का बच्चा तुम्हारी नज़र में जितना हकीर है, उससे कहीं ज़्यादा हकीर ये दुनिया है अल्लाह की नज़र में। मेरे भाइयों, जिस दुनिया के लिए आज हम एक दूसरे का गला काट देते हैं, जिस दुनिया की दौलत के लिए भाई भाई से नाराज है, बेटा बाप से बात नहीं कर रहा है, माँ बेटे में अनबन है, रिश्तेदारों में झगड़े चल रहे हैं, और जिस दुनिया को कमाने और बनाने के लिए हमने ईमान का सौदा कर लिया, हमने इस्लाम का सौदा कर लिया, हमने ज़मीर का सौदा कर लिया, ये दुनिया अल्लाह की नज़र में उस मरे हुए बकरी के बच्चे के बराबर भी इसकी वैल्यू नहीं है, इसकी औकात नहीं है। एक और हदीस अपने सामने रखिए, यह भी सही मुस्लिम की हदीस है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला नो बयान करते हैं, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन एक इंसान को लाया जाएगा, युता बि अनअम अहलि दुनिया, वो दुनिया का सबसे ऐशो आराम से रहने वाला। मैं मिसाल के तौर पे बता देता हूं, मान लो हमारे हिंदुस्तान का जो अरबपति है, करोड़पति है, चलो उसको ले लो, अडानी है, अंबानी है, टाटा है, बिरला है, ये करोड़पति अरबपति खरबपति लोग हैं, जाहिर है कि इनकी जिंदगियां ऐशो आराम से गुजर रही हैं। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि ऐसा इंसान लाया जाएगा जो दुनिया में सबसे ज्यादा आराम से रहता था, जिंदगी में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, कोई टेंशन नहीं थी, मिन अहलिन्नार, लेकिन वो जहन्नमी था, उसको लाया जाएगा, फयुसबग सबगतन फिन्नार, अल्लाह तबारक व ताला उसको थोड़ी देर के लिए जहन्नम में डालेगा। जिसने दुनिया में कभी तकलीफ नहीं देखी थी, जिसने दुनिया में कभी परेशानी नहीं देखी थी, सारी जिंदगी ऐशो आराम देखा था, उसको अल्लाह ताला एक पल के लिए जहन्नम में डालेगा और फिर अल्लाह ताला जहन्नम से निकालेगा और पूछेगा, हल रअयत खैरन कत्तु, हल मर्रा बिका निअमतुन कत्तु, मेरे बंदे ये बता, क्या तूने अपनी जिंदगी में कभी कोई खैर देखा, कभी कोई भलाई देखी, क्या तेरी जिंदगी में कभी चैन और सुकून था, आराम था? बंदा कहेगा, मा रअयतु खैरन कत्तु, ऐ अल्लाह, मैंने पूरी जिंदगी में कभी कोई आराम नहीं देखा, सारी जिंदगी मेरी तकलीफों में गुजरी, परेशानियों में गुजरी, ऐ अल्लाह, मैंने जिंदगी में कभी कोई सुख नहीं देखा, कोई आराम नहीं देखा। एक पल, एक पल के लिए जहन्नम में जाने के बाद दुनिया की जिंदगी में जितना ऐशो आराम था सब भूल गया और कह रहा है कि अल्लाह, मैंने कोई आराम नहीं देखा, मेरी तो सारी जिंदगी परेशानी में गुजरी, दुख में गुजरी, तकलीफ में गुजरी। उसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, एक दूसरा आदमी लाया जाएगा, अशद्दिन्नासी बूसन फिद दुनिया, जो दुनिया में सबसे ज्यादा तकलीफ में रहता था, न खाने को खाना है, न रहने को मकान है, बच्चे भी चैन से नहीं, बीवी भी चैन से नहीं, कारोबार भी नहीं चल रहा है, घर बार भी बेचैनी और बेसुकूनी में गुजर रहा है, दुनिया की सारी परेशानियां जिसने झेली हैं, उस आदमी को लाया जाएगा, लेकिन वो जन्नती, अल्लाह का जन्नती बंदा था, उसको लाया जाएगा और अल्लाह तबारक व तआला उसको एक पल के लिए जन्नत में डालेगा।
जो सारी जिंदगी परेशानी में गुजार के आया है, तकलीफ में, बीमारी में, दुख में गुजार के आया है, एक पल में जन्नत में अल्लाह ताला जब डालेगा और जन्नत से निकाल के पूछेगा, हल रअयत शिद्दतन कत्तु, हल मर्रा बिका बूसुन कत्तु, मेरे बंदे ये बता, क्या तूने कभी अपनी जिंदगी में कोई तकलीफ देखी, कोई परेशानी देखी, कोई बीमारी देखी, कोई दुख देखा? वो बंदा जिसकी पूरी जिंदगी तकलीफ में गुजरी, जिसने पूरी जिंदगी कभी सुख नहीं देखा, एक पल जन्नत में जाने के बाद वो बंदा जवाब देगा, वल्लाही या रब्बी मा रअयतु शिद्दतन कत्तु, ऐ अल्लाह मेरी तो पूरी जिंदगी बड़े ऐशो आराम से गुजरी है, मैंने कभी कोई तकलीफ नहीं देखी, मैंने कभी कोई परेशानी नहीं देखी। ये है दुनिया और आखिरत में फर्क। दुनिया का जो सबसे ज्यादा लग्जरियस लाइफ गुजारने वाला और सबसे ऐशो आराम वाली जिंदगी गुजारने वाला इंसान भी है, उसकी जन्नत की जिंदगी के मुकाबले में कोई वैल्यू नहीं है मेरे भाइयों। और दुनिया में सबसे ज्यादा तकलीफ गुजारने वाला और परेशानी गुजारने वाला इंसान, जन्नत की जहन्नम की तकलीफ के मुकाबले में उसकी तकलीफ की कोई हैसियत नहीं है। और हम और आप इस दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं, हमारे जिंदगी के शबो रोज, हमारी सारी मेहनत, हमारी सारी एनर्जी, हमारे दिन रात सुबह से लेकर शाम तक हम खटते हैं, इसलिए कि दुनिया अच्छी हो जाए, इसलिए कि बच्चे चैन का खाना खाएं, बीवी हमारी अच्छा कपड़ा पहने, रहने को अच्छा मकान हमारे पास हो जाए। मेरे भाइयों, हम आखिरत के बारे में क्यों नहीं सोचते? हम उस जिंदगी को बेहतर बनाने के बारे में क्यों नहीं सोचते? अभी कल जुमा की नमाज आपने पढ़ी होगी, अगर इमाम साहब ने पहली रकात में सूरतुल आला आपको पढ़ाई होगी, सूरतुल आला की यह आयत भी आपने सुनी होगी, बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबका, मेरे बंदो तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो, तुम दुनिया की जिंदगी को ऊपर रखते हो, आखिरत के बारे में तुम नहीं सोचते हो, तुम्हारी सारी नजर दुनिया के ऊपर होती है, वल आखिरतु खैरुन व अबका, जबकि आखिरत की जिंदगी ये ज्यादा बेहतर भी है और ज्यादा बाकी रहने वाली है। आखिरत की नेमतें, आखिरत की तकलीफें, आखिरत की जन्नत, आखिरत की जहन्नम, ये परमानेंट है, ये हमेशा रहने वाली है। भाई दुनिया में एक इंसान बहुत तकलीफ में है, मर गया तकलीफ खत्म हो गई। इस दुनिया में इंसान बड़े चैन से, बड़े सुकून से रहता है, मर गया चैन खत्म, सुकून खत्म, मगर आखिरत में मौत नहीं आएगी। जी हां, वहां मौत नहीं आएगी, वहां क्या हाल होगा जानते हैं? सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कयामत के दिन मौत को एक दुम्बा की शक्ल में, एक मेढ़ा की शक्ल में लाया जाएगा, एक दुम्बा की शक्ल में मौत को लाया जाएगा और मौत को जबह कर दिया जाएगा, मौत को खत्म कर दिया जाएगा कि अब यहां से मौत नहीं है। और आवाज दी जाएगी, ऐ जन्नतियो खुलूदुन ला मौता, ऐ जहन्नमियो खुलूदुन ला मौता, ऐ जन्नतियो देखो तुम्हारे सामने मौत के गले पर छुरी जलाई जा चुकी है, मौत को जबा किया जा चुका है, अब तुम्हें जन्नत में मौत आने वाली नहीं है, ऐ जहन्नमियो अब तुम्हें जहन्नम में मौत आने वाली नहीं है। जहन्नमी जब जहन्नम की तकलीफें देखेंगे, जहन्नम का अजाब देखेंगे, जहन्नम की तपिश देखेंगे, जहन्नम का खतरनाक रूप देखेंगे, तो एक ऐसा भी टाइम आएगा कि जहन्नमी तड़प करके कहेंगे, वनादौ या मालिकुल यक्दी अलैना रब्बुका, जहन्नमी कहेंगे, ऐ मालिक, ऐ जहन्नम के दारोगा, अपने रब से कह दो, अपने रब से कह दो कि अब हमें मौत दे दे, ये जहन्नम की तकलीफ हमसे नहीं सही जाती, ये जहन्नम का अजाब हमसे नहीं सहा जाता। वनादौ या मालिकु लियक्दी अलैना रब्बुका, ऐ मालिक, ऐ जहन्नम के दारोगा, अपने रब से कह दो कि अब हमें मौत दे दे। जहन्नम का दारोगा जवाब देगा, कौल इन्नकुम मा किसून, नहीं नहीं ऐ जहन्नमियों, अब तुम्हें मौत आने वाली नहीं है, ये अल्लाह का निजाम नहीं है, ये अल्लाह का कानून नहीं है, अब तुम्हें इसी जहन्नम के अंदर रहना है, अब तुम्हें मौत आने वाली नहीं है। दुनिया की 60 साल की, 50 साल की, 40 साल की, 30 साल की, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि एक ऐसी जिंदगी की जिसकी कोई गारंटी नहीं है,
ये हमारे नौजवान बैठे हैं, क्या गारंटी लेते हैं आपके बुढ़ापे बुढ़ापे तक पहुंचते तक आप जिंदा रहेंगे? कोरोना ने दिखा दिया हमें कि भाई मौत का कोई भरोसा, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। मौत कभी भी आ सकती है, किसी बहाने से आ सकती है, किसी वायरस के जरिए आ सकती है, जिस जिंदगी की कोई गारंटी नहीं है उसके लिए हम इतनी तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए हम इतने परेशान हैं, और जिस जिंदगी में हमेशा रहना है उसके लिए हमारे पास कोई तैयारी नहीं है। अगर अल्लाह ताला हमें थोड़ा सा नवाज दे, हम अपने घर में एसी लगवाते हैं। गर्मी के मौसम में जब मई और जून की गर्मी आती है हमसे बर्दाश्त नहीं होती, हम अपने घरों में एसी लगाते हैं, मस्जिदों में एसी लगाते हैं कि नहीं साहब बहुत गर्मी है, थोड़े नमाजियों को आराम मिलना चाहिए। दुनिया की गर्मी हमसे बर्दाश्त नहीं होती। ये गर्मी उस वक्त है जब सूरज लाखों मील दूर है, 9,30,00,000 मील दूर है सूरज। मेरे प्यारे भाइयों, इस दुनिया की गर्मी से तो आपने बचने के लिए एसी लगवा लिया, आपने कूलर लगवा लिया, आपने पंखा लगवा लिया। जब ये सूरज 9,30,00,000 मील दूर नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ 1 मील की दूरी पर होगा, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं तकून शम्सु यौमल क़ियामत अला मिक़दार मीलिन, कयामत के दिन ये सूरज 1 मील की दूरी पर होगा। 1 मील की दूरी पर, 1 मील कितना होता है भाई? 1.6 किलोमीटर, तकरीबन 1.5 किलोमीटर। अल्लाह पर उस सूरज की गर्मी का, उस सूरज की तपिश का क्या हाल होगा? अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि लोगों में गर्मी का ये आलम होगा कि लोग पसीने में डूबे हुए होंगे, अपने अपने अमल के एतबार से कोई टखने तक, कोई घुटने तक, कोई कमर तक, कोई पूरा का पूरा पसीने में गोता लगा रहा होगा। गर्मी का ये आलम होगा और बदन के ऊपर कोई कपड़ा भी नहीं होगा। युहशरुन्नासु यौमल क़ियामति हुफातन उरातन गुरला, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं बुखारी की रिवायत है, क़यामत के दिन मैदान महशर में सारे के सारे लोग नंगे होंगे, सारे के सारे लोगों के बदन पर कपड़ा नहीं होगा, सब के सब नंगे होंगे। हुफातन, नंगे सर होंगे, नंगे बदन होंगे। गुरलन, और गैर मख्तून होंगे, किसी का खतना नहीं हुआ होगा। हमारे यहाँ मुसलमान बच्चा पैदा होता है हम खतना करवाते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला मैदान महशर में जब उठाएगा तो गैर मख्तून होंगे, जैसे माँ के पेट से हम निकले थे वैसे होंगे। जब ये हदीस अल्लाह के नबी ने बयान की तो हजरत आयशा ने एक सवाल किया, कहा अल्लाह के नबी आप ये कह रहे हैं कि सारे के सारे लोग नंगे होंगे, तो ऐ अल्लाह के नबी अर्रिजालु वन्निसाउ जमीआ, कयामत के दिन तो मर्द भी होंगे औरतें भी होंगी, वहां तो लेडीज का अलग इंतजाम नहीं होगा, सब एक साथ होंगे। ऐ अल्लाह के प्यारे नबी अर्रिजालु वन्निसाउ जमीआ यंजुरु बाज़ुहुम इला बाज़िन, जब सब के सब नंगे होंगे तो ये तो बड़ी बेशर्मी की बात होगी, ये तो बड़ी बेहयाई की बात होगी, मर्द औरतों को देखेंगे, औरतें मर्दों को देखेंगी। मेरी प्यारी माओ बहनों, गौर करो अम्मा आयशा की हया के बारे में, गौर करो अम्मा आयशा को कितनी हया की फिक्र थी, कितनी शर्म की फिक्र थी। अल्लाह के प्यारे नबी तो कयामत का जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह के प्यारे नबी तो मैदान महशर की सख्तियों का जिक्र कर रहे हैं, मगर अम्मा आयशा का दिमाग कहाँ जा रहा है कि ये तो बड़ी बेशर्मी की बात है कि मर्द और औरत नंगे एक साथ खड़े हो जाएं। अभी 31 दिसंबर की रात पूरी दुनिया के अंदर जश्न मनाया गया, होटलों में होटल बुक किए गए, नाचने वालियों ने नाचा, गाने वालों ने गाया, रात भर शराब पी गई, रात भर ज़िना किया गया, और उसको नए साल की मुबारकबाद का नाम दिया गया, उसको हैप्पी न्यू ईयर का नाम दिया गया। मेरे भाइयों, जब साल की शुरुआत तुम ज़िना से कर रहे हो, जब साल की शुरुआत तुम शराब से कर रहे हो, जब साल की शुरुआत तुम अल्लाह को नाराज करके कर रहे हो, तो अल्लाह का अजाब नहीं आएगा तो क्या आएगा? अभी न जाने अल्लाह हमारी हिफाजत करे, ये तो एक वायरस हमने देखा है। अगर हमने तौबा नहीं की, अगर हम नहीं सुधरे, तो न जाने इससे कहीं ज्यादा खतरनाक वायरस दुनिया में आ सकते हैं। जानना चाहते हो कैसे कैसे वायरस आएंगे? चलो एक हदीस आपको सुना देता हूं। और अल्लाह के नबी ने यह नहीं कहा दुनिया में वायरस आएगा, आपने कहा मेरी उम्मत पर आएगा वायरस।
अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इब्ने माजा की रिवायत है, हजरत इमरान इब्ने हुसैन रजी अल्लाह ताला नो कहते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकूनु फी हाज़िहिल उम्मति खस्फुन व क़ज़्फुन व मस्खुन, मेरी उम्मत के ऊपर तीन तरीके की तकलीफें आएंगी, या अगर मैं आपकी लैंग्वेज में कह दूं तो तीन टाइप का वायरस आएगा। कौन कौन सा? खस्फुन, जमीन में धसा दिया जाएगा लोगों को, वो मस्खुन, और लोगों की शक्लें, लोगों के चेहरे मस्ख हो जाएंगे। इंसान का धड़ है, चेहरा सूअर के जैसा है, इंसान का धड़ है, चेहरा बंदर के जैसा है, इंसान का धड़ है और चेहरा गधे के जैसा है। वह कज़फुन, और आसमान से पत्थर बरसेंगे। एक सहाबी खड़े हो गए, वह मता जालिका या रसूल अल्लाह, अय अल्लाह के रसूल वो जमाना कब आएगा? अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, इजा ज़हरतिल क़ैनात वल मआज़िब, जब मुसलमान के घरों में नाचने गाने वालियाँ आ जाएंगी, जब मुसलमान के घर में म्यूजिक बजेगा, जब मुसलमान के घर में गाने बजाने बजेंगे, वह शुरबतिल खुमूर, और जब मुसलमानों के घरों में शराब पी जाएगी। नबी ने तो सिर्फ गाने बजाने की बात की थी, हमारे घरों में तो बहुत कुछ हो रहा है। इस मोबाइल ने आज हमारे समाज को कहां लाके पहुंचा दिया है, हम उसको जिक्र नहीं कर सकते मेरे भाइयों। हमारे पास वो जुबान नहीं है, हमारे पास वो आंखें नहीं है, हमारे पास वो दिल नहीं है जो उस दर्द को पेश कर सके। समाज हमारा कहां जा रहा है, दुनिया कहां से कहां पहुंची हम ये नहीं जानते, हम ये देखेंगे हमारा मुसलमान कहां जा रहा है। नए साल के नाम पर जो खुराफात हुई थी एक दिन पहले, मेरे भाइयों उन खुराफात में हमारे मुसलमान पीछे नहीं थे। ये सारे काम हम करेंगे, उसके बाद हम सोचेंगे कि हमारी नमाजें अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएं, हमारी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएं, उम्मत के हालात पर अल्लाह रहम कर दे, उम्मत भी तो वैसी बने। इब्ने माजा की रिवायत, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, लम तज़हरिल फाहिशतु फी कौमिन कत्तु, जब किसी कौम के अंदर बेहयाई आ जाए, जब किसी कौम के अंदर बेहयाई आ जाए और लोग खुल करके बेहयाई का काम करने लगें, इल्ला फशा फीहिम ताऊन, तो उस कौम के अंदर अल्लाह ताला ताऊन की बीमारी को फैला देता है, वल औजा उल्लती लम तकुन फी असलाफिहिम, और ऐसी ऐसी बीमारियां और ऐसे ऐसे वायरस अल्लाह ताला भेज देता है जो उनके बाप दादा ने नाम भी नहीं सुना था। हमारे बुजुर्ग हजरात बैठे हुए हैं, 70 साल वाले, 50 साल वाले, 60 साल वाले, पूछें आप उनसे, क्या ऐसा भी वायरस आपने देखा था? मस्जिदें बंद हो गई, एक दूसरे से हाथ मिलाना गुनाह हो गया, पूरा का पूरा मुल्क बंद हो गया, पूरी दुनिया बंद हो गई, खाने काबा का तवाफ रुक गया। ऐसे हालात तारीख में रेयर आते हैं मेरे भाइयों, हमने वो हालात देखे। और ये हालात हमने क्यों देखे हैं? अल्लाह के प्यारे नबी ने उसकी वजह इस हदीस में बता दी कि बेहयाई होगी और खुल करके बेहयाई होगी, छुप करके नहीं हो रही, आज सब कुछ खुल के हो रहा है। वो जमाना गया जब पूरे गांव में कोई लड़का कोई लड़की अगर गलत काम करे तो पूरे गांव की नजर में वो गलत माना जाता था। अब हालात वो हैं कि गलती करने वाला अपनी गलती का ऐलान करता है कि हां मैंने ये काम किया। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, जब किसी कौम के अंदर बेहयाई खुल करके की जाने लगे तो ये हालात होंगे, वलम यनकुसुल मिकियाला वल मीज़ान, और जब किसी कौम के अंदर नाप तौल में कमी आ जाए, जब कोई कौम के अंदर बेईमानी आ जाए, फ्रॉड आ जाए, धोखाधड़ी आ जाए, इल्ला उखिज़ु बिस्सिनीन व शिद्दतिल मऊनती, अल्लाह तबारक व ताला उस कौम के ऊपर कहत साली डाल देता है, बारिश को रोक लेता है, कारोबार में मंदी आ जाती है, बिजनेस में मंदी आ जाती है। वलम यमनऊ ज़कात अमवालिहिम, और जब कोई कौम अपने माल की ज़कात सही तरीके से नहीं अदा करती है, इल्ला मुनिउल क़त्र मिनस्समा, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि उस कौम के ऊपर आसमान से बारिश नाजिल होना बंद हो जाती है, बारिश नहीं हो रही है, खेतियां बर्बाद हैं, फसलें बर्बाद हैं, बारिश नहीं हो रही है। क्यों? ज़कात नहीं दे रहे हम। हालांकि गौर करो, ज़कात का बारिश से क्या ताल्लुक है?
जकात का बारिश से क्या ताल्लुक है? कोई कनेक्शन नहीं है, मगर नबी ने वजह बताई है। तुम जकात नहीं दोगे, तुम्हें यह लगता है हमने 2.5% जकात दे दी, हमारा नुकसान हो रहा है, तुमने जकात रोक ली, तो जकात तुम जो रोकोगे तो देखो उसका अजाब इस तरीके से नाजिल होगा कि बारिश नहीं होगी, फसलें नहीं पैदा होंगी, तुम भूखे मरोगे भूखे। मेरे प्यारे भाइयों, ये हालात आज हम देख रहे हैं। तो मैं बात बेहयाई की कर रहा था कि हजरत आयशा का दिमाग कहां जा रहा है। कहा अल्लाह के नबी, जब कयामत के दिन सारे के सारे लोग नंगे होंगे, मर्द औरतों को देखेंगे, औरतें मर्दों को देखेंगी, तो ये बड़ी बेहयाई का मंजर होगा। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, अल अमरु अशद मिन अय्यु हिम हमजा का, ऐ आयशा, कयामत के दिन तो नफसी नफसी का आलम होगा। कयामत के दिन किसको इतनी फुर्सत है वो दूसरे की तरफ देखे, वहां दूसरे की नंगे होने के बावजूद कोई किसी को नहीं देखेगा, वहां तो अपनी फिक्र पड़ी होगी, वहां इंसान की नजर, मर्द की नजर, औरत की नजर दूसरे पर नहीं पड़ेगी। मेरे भाइयों, मैं आपसे यह नहीं कह रहा हूं कि दुनिया बहुत गंदी चीज है, मैं आपसे यह नहीं कह रहा हूं कि दुनिया में दुनिया कमाना गलत है, दुनिया में बिजनेस करना गलत है, शादी करना गलत है, बच्चे पालना गलत है, दुकानदारी करना गलत है। नहीं, हमारी शरीयत ने यह भी तालीम नहीं दी है। अल्लाह के नबी के 3 सहाबा, बहुत मशहूर वाकया आपने सुना होगा, 3 सहाबा थे, तीनों किसके पास आए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के पास आए, ये पूछने के लिए आए कि अल्लाह के नबी कितनी नमाज पढ़ते हैं, कितनी इबादत करते हैं, कितना रोजा रखते हैं। जब उन तीनों सहाबा को अल्लाह के नबी की इबादतों के बारे में बताया गया, बुखारी के अल्फाज हैं, फकअन्नहुम तकालूहा, उन्हें लगा कि अल्लाह के नबी तो बहुत कम नमाज पढ़ते हैं, बहुत कम रोजा रखते हैं, बहुत कम इबादत करते हैं। तो उन्होंने आपस में बात की कि अल्लाह के नबी का तो मकाम बहुत ऊंचा है, अल्लाह के नबी तो बख्शे बख्शाए हैं, हम अल्लाह के नबी के जैसा अमल नहीं करेंगे बल्कि आपसे भी बढ़कर के करेंगे। एक साहबी ने कहा, आज के बाद मैं रात भर नमाज पढ़ूंगा, रात में आराम नहीं करूंगा। एक सहाबी ने कहा, मैं आज के बाद डेली रोजा रहूंगा, कभी इफ्तार नहीं करूंगा, यानी कभी रोजे का नागा नहीं करूंगा। तीसरे सहाबी ने कहा, मैं शादी ही नहीं करूंगा, बीवी बच्चे के झंझट में ही नहीं पढ़ूंगा। जाहिर है कि तीनों ने यह बात जो कही अपने अपने हिसाब से, इसको नेकी का काम समझा, दीन का काम समझा, मैं शादी नहीं करूंगा, मैं रात भर नमाज पढ़ूंगा, मैं रोजा रखूंगा कंटिन्यू। अल्लाह के प्यारे नबी को पता चला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी ने तीनों को बुलाया और कहा कि क्या आप लोगों ने ऐसी ऐसी बात कही है? हाँ अल्लाह के रसूल, हमने ऐसी ऐसी बात कही। अब जरा नबी के अल्फाज सुनो, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमा इन्नी अक्षाकुम लिल्लाह, ऐ लोगों कान खोल करके सुन लो, मैं तुम सब में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हूं, सबसे ज्यादा अल्लाह का तकवा मेरे अंदर है। मेरे नबी अपने तकवा को बयान नहीं करते थे, मगर यहां बयान करने की जरूरत पड़ी तो इसलिए अल्लाह के नबी बयान कर रहे हैं, ऐ लोगों मैं सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हूं, वह ओसल्ली व अरकुद, लेकिन मैं नमाज भी पढ़ता हूं और रात में आराम भी करता हूं, मैं रात भर नमाज नहीं पढ़ता, वह असूमो व उफ्तिर, मैं रोजा भी रहता हूं लेकिन कंटिन्यू रोजा नहीं रहता, मैं नागा भी करता हूं, वह तज़व्वजतु, और मैंने शादी भी की है, मेरी कई बीवियां हैं, फमन रगीबान सुन्नती फलैसा मिन्नी, और यही मेरा तरीका है, यही मेरी शरीयत है, जो मेरी शरीयत को छोड़ दे वो मुझसे नहीं है। तो मैं आपसे यह नहीं कह रहा हूं कि आप दुनिया को छोड़ दें, लेकिन दुनिया को उतनी अहमियत ना दें कि आखिरत को भूल जाएं, दुनिया को आखिरत को बेहतर बनाने का जरिया बनाएं, दुनिया को सब कुछ ना समझे। मेरे प्यारे भाइयों, हमारे नबी की जिंदगी देखो, हमारे नबी एक मामूली सी चटाई पर लेटा करते थे, हालांकि ऐसा नहीं है कि आपके पास दौलत की कमी है, आपने वो दौर भी देखा है जब दुनिया के खजाने मुसलमानों के पास आ रहे हैं, लेकिन अल्लाह के प्यारे नबी एक मामूली सी चटाई पर लेटा करते थे। सहाबा ने देखा कि अल्लाह के प्यारे नबी की पीठ के ऊपर चटाई के निशान पड़ गए हैं, सहाबा अल्लाह के नबी के पास आते हैं,
ऐ अल्लाह के नबी लवित खजना लकविता अन, ऐ अल्लाह के नबी आप हमें इजाज़त दे दें, हम आपके लिए एक आरामदेह बिस्तर का इंतज़ाम कर दें, एक अच्छे गद्दे का इंतज़ाम कर दें। आप ये चटाई पर लेटते हमें अच्छा नहीं मालूम होता है, आपकी पीठ पर चटाई के निशान पड़े हुए हैं। अब प्यारे नबी ने जो जवाब दिया है मेरे भाइयों, वो जवाब हम सब के लिए गौर करने के लायक है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा माली वली दुनिया, मुझे दुनिया से क्या लेना देना है, मा आना इल्ला करा कि बिन इस तजल्लत तहत शजरतिन, मेरे सहाबा मैं तो दुनिया में एक मुसाफिर की तरह जिंदगी गुजारने के लिए आया हूँ, करा कि बिन इस तजल्लत तहत शजरतिन, एक मुसाफिर किसी पेड़ के नीचे आराम करता है, किसी दरख्त के नीचे आराम करता है, सुम्मा राह फतर कहा, थोड़ी देर आराम करता है, फिर नींद खुलती है, फिर अपनी मंजिल की तरफ चला जाता है। ऐ मेरे सहाबा ये दुनिया वक्ती मेरी आराम गाह है, ये आराम करने की जगह है, ये रास्ते की मंजिल, ये रास्ते का ठिकाना है, ये मेरी मंजिल नहीं है, ये दुनिया मेरी मंजिल नहीं है, मेरी मंजिल आखरत है। सही बुखारी की रिवायत है, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला ने एक मरतबा अल्लाह के प्यारे नबी से मिलने के लिए आते हैं, अल्लाह के प्यारे नबी के हुजरे में दाखिल होते हैं, अल्लाह के नबी के कमरे पर नजर दौड़ाते हैं, एक मामूली सी चटाई बिछी हुई है, एक मामूली सा उसके ऊपर तकिया रखा हुआ है, एक चमड़े का मशकेजा है, थोड़ा सा किनारे जौ रखा हुआ है, ये मेरे नबी के कमरे की कुल कायनात है। हजरत उमर फारूक की आंखों में आंसू बहने लगते हैं और कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी कैसर और किसरा और ईरान और रूम के बादशाह तो अपने अपने महलों में आराम से रहें, और अल्लाह का सबसे महबूब नबी और अल्लाह का सबसे प्यारा नबी इतनी तकलीफ़ों वाली और इतनी सादगी वाली ज़िंदगी गुजार रहा है, ऐ अल्लाह के नबी आप क्यों ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह के प्यारे नबी जवाब देते हैं, ऐ उमर इब्ने ख़त्ताब क्या तुम ये नहीं चाहते हो कि कैसर और किसरा को दुनिया मिल जाए और तुम्हारे नबी को और तुम्हें आखरत मिल जाए। ये हमारे नबी की सोच थी मेरे भाइयों, ये सहाबा की सोच थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को देखिए, इंतकाल का वक्त है, आखिरी वक्त है, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा अपने बाप से मिलने के लिए आती है, बेटी की शक्ल देख के हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु फौरन एक सवाल करते हैं, कहते बेटी ये बता अल्लाह के नबी के कफन में कितने कपड़े थे। इससे यह सबक मिला कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का इल्म इतना गहरा था कि उनके बाप भी उनसे मसला पूछते थे। औलाद को ऐसा इल्म दो कि बाप को भी दीन के मसाइल में औलाद से पूछना पड़े, हजरत आयशा के पास ऐसा इल्म था। और दूसरा सबक यह मिला कि सहाबा कफन में, दफन में, जनाजे में, हर मामले में नबी की सुन्नत को फॉलो करते थे। कहा है मेरी बेटी अल्लाह के प्यारे नबी के कफन में कितने कपड़े थे, अम्मा आयशा ने फरमाया फी सला से बीज इन सुहूलियतिन, अल्लाह के प्यारे नबी को 3 सूती चादरों में कफनाया गया था, लई सफीहा कमीसुन और उसके अंदर कोई कमीस या कोई अमामा नहीं था, सिंपल 3 चादरों में, 3 सफेद कपड़ों में अल्लाह के नबी को कफनाया गया था। हजरत अबू बकर ने फौरन कहा मेरी बेटी मेरे इंतकाल के बाद भी नबी की सुन्नत के मुताबिक मुझे 3 कपड़ों में कफनाना। फिर वहीं हजरत अबू बकर सिद्दीक का एक कपड़ा रखा हुआ था मैला कुचैला, उसके ऊपर दाग धब्बे थे जो बीमारी की अय्याम में वो पहना करते थे। हजरत अबू बकर ने कहा कि बेटी जब मैं इंतकाल कर जाऊं, जब मेरी मौत हो जाए तो इसी कपड़े में मुझे कफनाना। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना कहती हैं, ऐ अब्बा जान हम इतने गए गुजरे तो नहीं है कि आपको इस पुराने और इस दागदार कपड़े में हम आपको कफनाएंगे, ऐ अब्बा जान आपके इंतकाल के बाद हम कफन का नया कपड़ा ले लेंगे। हजरत अबू बकर जवाब देते हैं, ओ मेरी प्यारी बेटी इन नमा हुआ लिल मोहला, तुम नए कपड़ों में कफनाओ या पुराने कपड़ों में कफनाओ, मुझे तो मिट्टी में जाना है और मिट्टी में मिल जाना है, इन नमा हुआ लिल मोहला, मेरे सारे कपड़े तो मिट्टी के अंदर गल जाएंगे, इन्नल हय्या अहक्कु बिल जदीद, ऐ मेरी बेटी नया कपड़ा अगर पहनाना है तो किसी जिंदा इंसान को पहनाओ, मुर्दे को नए कपड़े की जरूरत नहीं है। ऐ मेरी बेटी मैं तो दुनिया से जा रहा हूं, मैंने दुनिया में जब ऐशो आराम वाली जिंदगी नहीं गुजारी तो मरने के बाद मुझे नए कफन में कफनाने की जरूरत नहीं है। ये नबी के सहाबा थे।
जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। मेरे भाइयों, दुनिया में जिंदगी कैसे गुजारें, नबी अकरम की वो हदीस आप याद करें। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से अल्लाह के नबी ने कहा था, कुन फिद दुनिया का अन्नक गरीब, कुन फिद दुनिया का अन्नक गरीब। आए अब्दुल्ला, दुनिया में ऐसे जिंदगी गुजारो जैसे एक परदेसी जिंदगी गुजारता है। एक परदेसी जब परदेश में होता है, वो उसका उसको सारा ऐशो आराम भी परदेश में मिले, मगर उसका दिल उसके देश में उसके वतन की तरफ लगा रहता है। ऐ मेरी उम्मत के लोगों, अब्दुल्ला इब्ने उमर को अल्लाह के नबी ने कहा, अब्दुल्ला तुम दुनिया में परदेसी की जिंदगी गुजारो, औ आबिरु सबीलिन, या मुसाफिर की जिंदगी गुजारो। मेरे प्यारे भाइयों, एक आखिरी नसीहत के तौर पे कुरान मजीद के 15वें पारे से सूरतुल कहफ की आयत नंबर 45 से लेकर के 49 तक, 45 से लेकर 49 तक 5 आयतें हैं। मैं चाहता हूं कि इन आयतों के अंदर भी अल्लाह ताला ने दुनिया की हकीकत को बयान किया है और आखिरत की हकीकत को भी बयान किया है। मैं इसको बयान करके फिर अपनी बात खत्म करूंगा, उसके बाद अगर आपके पास कोई सवाल वगैरह होगा तो उसका सवाल और जवाब का सेशन इंशाल्लाह शुरू किया जाएगा। सूरतुल कहफ कुरान का 15वां पारा आयत नंबर 45। وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ। مثال بیان کرو، اے نبی مثال بیان کرو کہ دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ یہ دنیا کی زندگی آسمان سے نازل ہونے والی بارش کی طرح ہے، آسمان سے جب بارش نازل ہوتی ہے، فاختلط به نبات الارض، تو بارش کے ذریعے زمین سے پیداوار نکلتی ہے، زمین سے سبزہ نکلتا ہے، زمین سے پودے نکلتے ہیں۔ ثم یہی فاختلط به نبات الارض فاصبح حشیما تزروه الرياح، اور پھر وہ جو کھیتی ہوتی ہے وہ چورا چورا ہو جاتی ہے اور ہوائیں اس کو اڑا دیتی ہیں۔ دنیا کی بہترین سے بہترین کھیتی کو ایک دن اڑ جانا ہے، ہوا میں چورا چورا ہو جانا ہے۔ انسان زندگی میں جتنا پیسہ کما لے، جتنی طاقتور بن جائے، جتنا خوبصورت ہو، ملنا ہے ایک دن مٹی کے اندر۔ ہم دو دو گز زمین کے، ہم دو دو پھٹ زمین کے لیے اپنے بھائی سے مقدمہ بازی کرتے ہیں، اپنے پڑوسی کے ساتھ بےمانی کرتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں۔ جانا کہاں ہے میرے بھائی؟ اسی دو گز زمین کے اندر جانا ہے، جہاں کوئی ہمارا رشتہ دار کام نہیں آئے گا، دنیا کی کوئی پروپرٹی ہمارے کام نہیں آئے گی۔ اللہ نے کہا تزروح الریاح، یہ دنیا کی زندگی اس کھیتی کی طرح ہے جو چورا چورا ہو جاتی ہے اور ہوا آتی ہے اور وہ اڑ کے ختم ہو جاتی ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا، اور میرے بندو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ سے بڑا پاورفل کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے پاس اقتدار ہے، اللہ مقتدر ہے، اللہ قدرت والا ہے، اللہ طاقت والا ہے۔ اللہ کی قدرت کا تم مقابلہ نہیں کر پاؤ گے۔ المالو والبنون زینت الحیات الدنیا، اور جس مال کی وجہ سے تم حلال اور حرام کی تمیز نہیں کرتے ہو، جس اولاد کے پیچھے تم حلال اور حرام کی تمیز کو بھول جاتے ہو، وہ مال اور اولاد تو بس دنیا کی زندگی کی ایک زینت ہے، اٹریکشن ہے۔ مال ہے، زندگی اچھی گزرے گی، اولاد ہے، زندگی چین سے گزرے گی، بس دنیا کی زندگی کی زینت ہے مال اور اولاد۔ والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، اور اللہ تعالیٰ کے یہاں کام آنے والی جو چیز ہے، جو باقی رہنے والی چیز ہے میرے بندو، وہ تمہاری نیکیاں ہیں، وہ تمہارے نیک اعمال ہیں۔ ویوم نسیر الجبال، اور یاد کرو قیامت کا دن جب ہم پہاڑوں کو چلا دیں گے، یہ بڑے بڑے پہاڑ روئی کی طرح چلیں گے، اڑیں گے۔ وَتَرَ الْأَرْضَ بَارِزَةً، اور زمین پوری پلین ہو جائے گی، بڑی بڑی بلڈنگیں ختم ہو جائیں گی، بڑے بڑے مکان ختم ہو جائیں گے، زمین بالکل سپاٹ ہو جائے گی، میدان ہو جائے گی۔ وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، اور ہم سب کو میدان محشر میں اکٹھا کریں گے، کوئی چھوٹ نہیں پائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ سب کو اکٹھا کرے گا تو کوئی چھپ جائے، کوئی غائب ہو جائے، سب کو اللہ تعالیٰ جمع کرے گا۔ وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفَّا، اور سب لائن سے صف لگا کر کے اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے۔ لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، میرے بندو ہم نے جیسے ماں کے پیٹ سے تم کو پیدا کیا تھا، آج اسی حال میں تم میدان محشر میں کھڑے ہو۔
बल जाम तुम अल्लन नजाल लकुम मौईदा। मेरे बंदो तुमने ये समझा था कि कयामत नहीं आएगी, मैदान महशर नहीं होगा, लेकिन आज देख लो हमने जो वादा किया था वो वादा पूरा हो गया। अब उसके बाद की जो आयत है मेरे भाइयों, जरा दिल पे हाथ रख के इस आयत को सुनिएगा। वबुजियल किताब, और कयामत के दिन लोगों की किताब, लोगों का नाम है आमाल, लोगों की जिंदगी का कच्चा चिट्ठा उनके सामने रखा जाएगा। हम ये ना समझें कि कैमरा, यही कैमरा दुनिया में एक कैमरा है जो रिकॉर्ड कर रहा है। इस कैमरे का लेंस लाखों का हो करोड़ों का हो, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने एक कैमरा हमारे ऊपर लगाया है, उस कैमरे के लेंस से कोई चीज छूटने वाली नहीं है। अल्लाह का कैमरा सब रिकॉर्ड कर रहा है, और कयामत के दिन वो रिकॉर्डिंग ओपन की जाएगी, वो रिकॉर्डिंग खोल दी जाएगी। फतरल मुजरिमीन मुशफिकीन मिम्मा फीही, तो जो मुजरिम लोग होंगे, जो गुनहगार लोग होंगे, जो अल्लाह के नाफरमान लोग होंगे, वो डरे हुए होंगे, वो सहमे हुए होंगे। वयकुलून, और वो ये कहेंगे, या वैलतना, हाय हमारी बर्बादी, मा लिहाज़ल किताबी ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। आय अल्लाह ये कैसी किताब है, आय अल्लाह ये कैसा नाम आमाल है, आय अल्लाह ये कैसी रिकॉर्डिंग है, इसके अंदर को तो कुछ भी नहीं छूटा है, छोटे से छोटा अमल भी हमारा इसके अंदर मौजूद है, बड़े से बड़ा अमल भी इसके अंदर मौजूद है, रात के 12 बजे कमरा बंद करके लाइट ऑफ करके हमने जो काम किया था वो भी इसके अंदर मौजूद है, जो दुनिया में किसी को नहीं पता था वो भी इसके अंदर मौजूद है। वजदू मा अमिलू हाजिरा, और मेरे बंदो तुम जो भी अमल दुनिया में करके आए हो उस नाम आमाल के अंदर, उस किताब के अंदर तुम उसको मौजूद पाओगे। वला यज़लिमु रब्बुका अहदा, और तुम्हारा रब किसी के ऊपर जुल्म नहीं करेगा, जो तुमने किया है वही लिखा होगा, उससे ज्यादा नहीं लिखा होगा। मेरे भाइयों, उस हिसाबो किताब से डरो मेरे भाइयों, उससे पहले कि अल्लाह की बारगाह में हमें रोना पड़े, हमें शर्मिंदा होना पड़े, हमारे पास दुनिया की जो जिंदगी में मोहलत मिली है उस मोहलत में हम अपने रब को राजी कर ले मेरे भाइयों। यही आज की तकरीर का मकसद है, यही हमारे कुरान में अल्लाह ने बार बार जो दुनिया की हकीकत बताई इसीलिए बताई कि हम दुनिया को सब कुछ न समझें, हम आखिरत की तैयारी करें। एक आखिरी हदीस सुना के मैं बात ख़त्म कर रहा हूँ। अल्लाह के प्यारे नबी की बहुत प्यारी हदीस है, तिर्मिज़ी किताब उज़्ज़ोहद के अंदर ये रिवायत आपको मिलेगी, सही रिवायत है। आज की इस पूरी तकरीर का खुलासा ये हदीस है, इसको नोट कर लीजिए, दिमाग में बिठा लीजिए, और अपनी ज़िंदगी में हर मोड़ पर इस हदीस को अपने सामने रखिए। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन कानतिल आखिरतु हम्महु, जिसकी जिंदगी का मकसद आखिरत को बेहतर बनाना हो जाए, जो रोजी भी कमा रहा है आखिरत मेरी अच्छी हो जाए, जो अपनी बीवी के साथ बैठ के खाना खा रहा है, बीवी का हक अदा कर रहा है, तो उसमें भी उसके पीछे नीयत यह है कि अल्लाह आखिरत में तू मुझे चैन और सुकून अता फरमा। तो जिसकी जिंदगी का मकसद आखिरत बन जाए, जअलल्लाहु गिनाहु फी कल्बिही, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं अल्लाह तबारक व ताला उसके दिल को मालदार बना देगा। दिल की मालदारी से बड़ी कोई मालदारी नहीं मेरे भाई। दुनिया की मालदारी है, लेकिन लोग रातों को नींद की गोलियां खा रहे हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में चैन से सो नहीं पा रहे हैं, लेकिन जिसके दिल को अल्लाह मालदार कर दे वो झोपड़ी में भी रहेगा लेकिन आराम और चैन से सोएगा। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं आखिरत को टारगेट बना लो, अल्लाह तुम्हें दिल का मालदार बना देगा। और आगे फरमाया वजमा लहू शम लहू, और अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारे सारे मसाइल को हल कर देगा। वह अततहु दुनिया वही रागिमतुन, और तुमने दुनिया को छोड़ करके आखरत को टारगेट बनाया है तो दुनिया चल करके तुम्हारे पास आएगी। वमन का नति दुनिया हम महू, और जो आखरत के बजाय दुनिया को अपना टारगेट बना ले, सोए दुनिया के लिए, जागे दुनिया के लिए, दौड़े दुनिया के लिए, उठे दुनिया के लिए, बैठे दुनिया के लिए, जिसकी जिंदगी का मकसद सिर्फ दुनिया को बेहतर बनाना हो जाए, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं जअलल्लाहु फक्रहु बैना ऐनैही, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे इंसान के आंखों के सामने फक्र व फाका डाल देगा। अरबपति है लेकिन डाकुओं का डर लगा है, चोरों का डर लगा है, हमेशा घबराहट का शिकार है। दुनिया की दौलत है मगर हमेशा डर लगाए मैं कहीं फकीर ना हो जाऊं, कहीं मेरा बिजनेस खत्म ना हो जाए, कहीं मेरा पैसा लूट ना जाए। दिल छोटा है,
दिल छोटा है। वह फर्रक अलैहि शमला, और जो दुनिया की जिंदगी को अपना मकसद बनाता है, अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह तबारक व ताला उसके मसाइल को और उलझा देता है, उसके मसाइल और उलझ जाते हैं। वलम यअतिही मिन दुनिया इल्ला मा कुद्दर लहू, और दुनिया भी उतनी ही मिलती है जितनी अल्लाह ने उसके मुकद्दर में लिखी है। तो यही मेरे भाइयों, ये हदीस पूरी तकरीर का खुलासा है कि अपनी जिंदगी का मकसद हम आखरत को बना लें, दुनिया के अंदर हम जिंदगी गुजारें मगर हमारा मकसद आखरत को बेहतर बनाना हो। हम दुनिया की रंगीनियों में इतने न खो जाएं कि अल्लाह को भूल जाएं, आखरत को भूल जाएं। अल्लाह से दुआ है रब्बुल आलमीन हमारे दिलों में फ़िक्र आखरत पैदा फरमा दे, हमें दुनिया की हकीकत को समझने की तौफीक अता फरमाए, हमारे नौजवानों की इस्लाह फरमा दे, हमारी माओ बहनों की इस्लाह फरमा दे। आज इस फंक्शन हॉल में हम दीन की इन बातों को सुनने के लिए जमा हुए, अल्लाह हमारी इस हाज़िरी को कबूल फरमाए। हम में से जो लोग नमाजों से दूर हैं, मस्जिदों से दूर हैं, एहलाल आलमीन उनको मस्जिदों से जुड़ने की और नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। हम में से जो लोग बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए। अल्लाह हर बला से, हर वबा से, हर वायरस से हमारी हिफाजत फरमाए। हम में से जो लोग रोज़ी रोटी को लेकर के परेशान हैं, कारोबार को लेकर के परेशान हैं, अल्लाह उनको रिस्क हलाल की तौफीक अता फरमाए, उनकी रोज़ी रोटी में बरकत नसीब फरमाए। अल्लाह सारे अहले ईमान की दुनिया में हिफाजत फरमाए, हर शर से, हर जालिम के जुल्म से, हर मकर फरेब से अल्लाह हमें महफूज रखे। अल्लाह जब तक हमें दुनिया में ज़िंदा रखे, इस्लाम पर ज़िंदा रखे, और ख़ात्मा हमारा ईमान पर हो।